क्या दे सकते हैं। इधर कार्रवाई काम कर रहा है, केबल डालने के बाद इधर टर्मिनेशन कर रहा है। इधर सेफ्टी ये भी लगा दिया है। हाँ नासिम भाई, तुमको पिलाएगा, तुम लोगों को नहीं पिलाएगा। आओ देखो धूप कितना है, धूप में सब बैठे हुए हैं और इधर पेप्सी लेके आया हुआ है सब कुछ धूप में पेप्सी पीने के लिए। पियो ना, कोई पिलाया, पीने का मतलब, पीने से मतलब है कि कौन पिलाया कौन नहीं पिलाया। हाँ आसिम भाई हो गया। हमारी कंप्लीट हो चुका है। अभी 300 केबल आएगा एक। अच्छा, और क्या क्या बाकी है उसके अंदर? एक 185 और आएगा। अच्छा 185 एक और आएगा। हाँ, ये पूरा फिनिश हो गया। हमारे पास केबल नहीं है, केबल लेने गया बंदा, वो लेके आएगा, स्टोर से फिर लगाएगा। अभी अंडरेट पे लगाएगा 2 केबल, एक केबल लगाएगा 185। अच्छा, पानी पीना है? पूछ लिए, बहुत बड़ी बात है क्योंकि जो भी देखेगा वीडियो भाई कार्रवाई वाला वो सब पेप्सी पी रहा है इधर। वापिस में लगा बंद पी लिया हुआ है। तो इधर फोरमैन भी आ गया हुआ है पेप्सी पीने के लिए। ये नेपाल का फोरमैन है, बस खाली हालत कुल पेप्सी पिएगा बस। गाइस दे सकते हैं इधर केबल डालने के बाद बहुत बड़ा है, 200 मीटर का साइड है और इधर सब कार्रवाई इलेक्ट्रीशियन सब इधर। और इसका टूल बक्सा है छोटा सा शायद है। और ये आसिम भाई है इंडिया से, अभी छुट्टी काट के जस्ट आया है और ये टर्मिनेशन कर रहा है इधर। ये क्या है भाई? 185 का कितना वेरिएशन है? अच्छा, और क्या क्या कुछ बता दो, अगर कोई कार्रवाई आना चाहेगा तो उसको फिर इधर क्या क्या दुख हो उठाने पड़ेगा? बहुत मुश्किल है इधर भाई, कुछ बताओ इधर तो हल्का। आसिम भाई, या आसिम भाई चेहरा दिखा तो देख लीजिए इधर, तो आप बोल दीजिए जो आदमी आने वाला है उसको कैसे काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए। हार्ड वर्किंग है। अच्छा हार्ड वर्किंग है। और क्या सैलरी वोडी सही आ रहा है? सैलरी अल्हम्दुलिल्लाह खुश है ना भाई सब? खुश हुआ है। ऐसे ही तो भाई जो करवाई है सऊदी अरब में तो वो सब खुश रहना ही चाहिए क्योंकि ऊपर वैल्यू से कमाई हो जाता है छोटा मोटा, चाहे पानी का दाम तो निकल ही जाता है। और ये देखो ये शाम भाई है, ये मेरे गांव का है, भरवारा का रहने वाला है, दरभंगा बिहार। और एक आप कहाँ क्या करो भाई? पश्चिमी चंपारण बेतिया। बेतिया। विष्णु भाई आप कहाँ के भाई? मैं कुशीनगर। अच्छा खुशीनगर यूपी। सब बिहार के ही है भाई, सब आजू बाजू के सब पड़ोसी है, सब मिल बांट के काम करते हैं। और एक इधर छुपा हुआ है देखो, इसका नाम सोहेल नाम है इसका। भाई तो चेहरा दिखा सकते हैं भाई? ये शर्मा रहा है, लग रहा है लड़की के जैसा शर्मा रहा है, इसीलिए वो एसटीसी का लाइट खंभा पकड़ के बैठा हुआ है। और उधर दिखाता हूँ वो साइड में भी एक गाड़ी है कार्रवाई का, उधर भी जाके दिखाता हूँ उधर क्या काम चल रहा है। ये घर है ना, घर के चारों साइड में एक केबल गया हुआ है, देखो नीचे केबल गया हुआ है। ये खुदाई करने के बाद पूरा में लाइन गया हुआ है चारों तरफ से, जैसे तो देखो पूरे में लाइन गया हुआ है। अभी इसका मेन महाता है उसमें ये लाइन ये जाएगा 300 का केबल।